अस्सलामुअलैकुम। आज 18 दिसंबर 2024 है। कराची में शदीद तरीन हवाएं चल रही हैं, सर्दियां भी बहुत ज़्यादा हैं। मेरा आउटडोर सेटअप है। तो आज जो मैं अपने बर्ड्स को पानी दे रही हूँ, इसकी वीडियोस मैंने बहुत दफ़ा बना के अपने चैनल पे डाली है। आज मैं फिर दोबारा ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, चूँकि देखें तेज़ हवाएं चल रही हैं, ठंडी हवाएं काफ़ी। और आउटडोर सेटअप आप जितना भी ढक लें, जितना भी कर लें, क्रॉस वेंटिलेशन के लिए आपको खुला रखना ही पड़ता है। तो बर्ड्स को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, किसी तरह का कोई भी चेस्ट इन्फेक्शन कुछ भी ना हो, उसके लिए जो है वो अपने बर्ड्स को सेफ रखने के लिए मैं जो करती हूँ उसकी दोबारा वीडियो बना के डाल रही हूँ। आप लोग भी इसे यूज़ करें। यकीन माने कभी ना आपके बर्ड्स को नज़ला ज़ुकाम होगा, ना आप कोई ऐसी वीडियो बना के नेट पे डालेंगे कि जी मेरा बर्ड जो है उसके मुंह से जो है वो इस तरह से खर की आवाज़ आ रही है या सांस लेने की आवाज़ आ रही है। कोई इशू नहीं बनेगा इंशाल्लाह ताला। ये देखें, ये पाउडर है। ये पाउडर मैंने अभी बनाया है किन चीज़ों का, ये देखिए लौंग है। तो अब मेरे जो ये पूरा सर्दियों में उनको बहुत ज़्यादा पानी नहीं देती हूँ मैं, ये एक भगोना पानी बहुत है। तो इसके लिए ये मैंने लौंग को अलग से यहाँ रख लिया है। इसमें से सिर्फ 2 लौंग और दालचीनी का ये कितना बड़ा टुकड़ा। अगर आपके पास सिर्फ लौंग है तो 2 लौंग भी दे सकते हैं, लेकिन मैं ये दालचीनी का ये इसका समझें कि ये इतना छोटा सा टुकड़ा ये लेके इसको मैंने यहाँ पे, ये देखें मैं इसको करीब कर देती हूँ, लाइट में रिफ्लेक्शन हो रही है। तो इसमें देखें तो लौंग मैंने इसको कुचल दिया है, यहाँ पे दालचीनी को कुचल दिया है, अजवाइन और कलौंजी ये 4 चीज़ें यहाँ पे हैं। और इस्तेमाल शुदा चाय की पत्ती ये यहाँ पे देखिए मैंने इस्तेमाल शुदा, इसमें दूध नहीं है। ये चाय की पत्ती जो बनती है इसमें दूध नहीं होता है, सिर्फ चाय की पत्ती। अभी 1 कप चाय बनी है तो वो उसकी पत्ती मैंने इसमें डाल दी है। अब ये सारी चीज़ें, एक चाय की पत्ती, दूसरे ये कलौंजी और उसके अलावा अजवाइन। और अजवाइन भी गर्म होता है, इसको फ़ायदा करेगा, पेट में भी फ़ायदा करेगा, ठंडक नहीं लगेगी किसी तरह भी। कलौंजी में हदीस शरीफ है कि मौत के अलावा हर बीमारी के लिए शिफा है। अजवाइन का मैंने बता दिया कि इसको पेट में बहुत फ़ायदा करेगा। बर्ड्स के चिक्स भी आए हुए हैं, उनको भी फ़ायदा करेगा, किसी तरह की भी कोई इंशाअल्लाह ताला परेशानी नहीं होगी। बाकी लौंग आपको हर तरह के मौसम के ठंडे असरात से बचाता है, ठीक है। तो लौंग और दालचीनी मैं यूज़ करती हूँ बर्ड्स को, चूँकि इसकी भी तासीर जो है वो गर्म होती है, तो मैं अपने बर्ड्स को ये यूज़ कराती हूँ, ठीक है। ये चीज़ें मैंने डाल दी हैं, मेरी प्लेट खाली हो गई। ये इतना बहुत है, ये मेरे सारे बर्ड्स के लिए। अब इसको मैं पानी फुल करके चूल्हे पे रख दूँगी गर्म होने के लिए। पानी का रंग थोड़ा सा, जो पानी तो बग़ैर उसमें कलर नहीं होता ना, थोड़ा सा ये पीलापन इसमें पानी में आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। फिर मैं ये पानी अपने बर्ड्स को यूज़ कराऊँगी। एक जितना गर्म करूँगी, इसमें ये नहीं कि ये तेज़ गर्म हो गया तो इसमें मैंने ठंडा पानी मिला दिया, नहीं। बिलफ़र्ज़ ये बहुत तेज़ गर्म हो जाएगा तो इसको छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए, और फिर मैं इसे अपने बर्ड्स को यूज़ कराऊँगी, ठीक है। तो इसे इस तरह से आप लोग भी यूज़ कराइए ताकि बर्ड्स आपके सेफ़ रहें। फिर किसी और मालूमाती वीडियो के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।